अभी हम लोग ट्रेन के अंदर से जाएंगे, देखते हैं कैसे जाते हैं, दिखाते हैं आप लोगों को अंदर से, ट्रेन में के अंदर से कैसे दोस्त लोग जाते हैं। आओ ना, देखते हैं इसके अंदर से कैसे जाते हैं। देख लीजिए अंदर में, आप लोग कभी नहीं देखे होंगे, देख लीजिए ट्रेन के अंदर में कैसा होता, ऐसा होता है ट्रेन के अंदर में। बहुत डेंजर चीज़ है, डर भी लग रहा है अंदर जाएं कि नहीं। तो चलिए जाते हैं। तो अभी हम लोग आ गए हैं ट्रेन के अंदर में। तो चलिए अभी घुस के इसको रेलिंग क्रॉस करके चलिए अभी उल्टा साइड ही आ गए ट्रेन है, इस साइड में है यार।